भारतीय रेल इतिहास रे नुआ अध्याय देश में गढ़ी प्रथम स्वदेशी हाइड्रोजन ट्रेन रु बाहर नहीं धुआं कि मुंड उपरे दरकार हुए ना विद्युत तार। ट्रेन सर्वनिम्न यात्री भड़ा 5 टंका और सर्वाधिक 25 टंका। ट्रेन गढ़ा आवश्यक पड़े नहीं ओभरहेड बा ट्रेन रो मुंड उपरे विद्युत तार। ट्रेन चलवा पोड़ा किंबा जलिबा प्रक्रिया हेउनथिबारु एहा इंजिन रु धुआं भी बाहर नहीं। यह हेउछि भारतर प्रथम स्वदेशी ज्ञानकौशल निर्मित हाइड्रोजन ट्रेन रो स्वातंत्र्य। शुक्रवार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एही हाइड्रोजन ट्रेन रो शुभारंभ करिबा परे भारतीय रेल इतिहास रे आरंभ होइछि नुआ जुग। एहा सह हाइड्रोजन ट्रेन चलित देश तालिका रे जर्मन, जापान, चाइना और अमेरिका सह शामिल होइछि भारत। हाइड्रोजन ट्रेन रो इंजिन पारंपरिक डीजेल और विद्युत चलित रेल इंजिन ठारू भिन्न। यह हाइड्रोजन फ्यूएल सेल व्यवहार करी निज भितरे विद्युत शक्ति उत्पन्न करे। हाइड्रोजन फ्यूएल सेल रे उद्यान और अम्लजान मध्य रासायनिक प्रतिक्रिया जोगु विद्युत सृष्टि हुए। तेबे एठारे कोनोसी पोड़िबा किंबा जलिबा प्रक्रिया हुए नहीं, तेणु इंजिन रु धुआं बाहर नहीं। ट्रेन ब्रेक मारिबा समय ही मिलुथिबा शक्ति माध्यम रे एहा शक्ति संचय करे। एही हाइब्रिड व्यवस्था ट्रेन रो कार्यदक्षता बढ़ाइबा सह हाइड्रोजन व्यवहार को कम करिथाय। एहा कार्बन प्रदूषण न करी अधिक कार्यदक्षता प्रदान करे। एहा सह रक्षणाबेक्षण खर्च मध्य तुलनात्मक भावे कम। एही ट्रेन पाई हरियाणार जिंद ठारे भारतर सबुठारु बड़ रेल हाइड्रोजन स्टोरेज और रिफ्यूएलिंग केन्द्र स्थापन करा जायछि। आरंभ होइतबा हाइड्रोजन ट्रेन रे समुदाय 10टी कोच रहिछि। एथिरे 2टी हाइड्रोजन ड्राइविंग पावर कार और 8टी ट्रेलर कोच रहिछि, जेउथिरे प्राय 2600 यात्री यात्रा करिवार व्यवस्था रहिछि। एहा घंटा प्रति 110 किलोमीटर बेगरे जाई पारे, किंतु एबे केवल घंटा प्रति सर्वाधिक 75 किलोमीटर बेगर चलाइबाकू एही ट्रेन को अनुमति मिलिछि। तेबे बड़ कथा हेउछि एही हाइड्रोजन ट्रेन रे सर्वनिम्न यात्री भड़ा 5 टंका रु आरंभ होई सर्वाधिक 25 टंका रहिछि। फଳରେ एथिरे यात्री मानकू कम दाम रे यात्रार सुविधा मिलिबो। 10 कोच विशिष्ट हाइड्रोजन ट्रेन हरियाणार जिंद और सोनीपत मध्य चलाचल करिबो। एही दुई स्थान मध्य दूरता 90 किमी और हाइड्रोजन ट्रेन 2 घंटा रे जिंद रु बाहरी सोनीपत रे पहुंचीबो एवं 11टी स्टेशन रे रहिबो। ब्यूरो रिपोर्ट जनगण टीवी।